नमस्कार दोस्तों, मेरा इलेक्ट्रिकल टिप्स चैनल ए सबका स्वागत है। आज हम सबका सामने एक बहुत ही अच्छा टॉपिक के बारे में बात करने वाला हूं दोस्तों। अगर आप भी चाहते हो कुछ अच्छा सीखना, एक अच्छा इलेक्ट्रिशियन बनना, तो आप इस वीडियो को ज़रूर देखें। आप जब तक वीडियो को लास्ट तक नहीं देखेंगे तब तक कुछ अच्छा सीख नहीं पाओगे दोस्तों। इसलिए दोस्तों इस वीडियो आपको एकदम लास्ट तक अच्छे तरीक़े से ध्यान से देखना होगा। इससे पहले हम एक वीडियो में आपको रिवर्स फॉरवर्ड स्टार्टर का पावर वायरिंग के बारे में समझाए थे दोस्तों। आज इस वीडियो का माध्यम से रिवर्स फॉरवर्ड स्टार्टर का कंट्रोल वायरिंग कैसे किया जाता है, कंट्रोल वायरिंग कैसे बनाओ, इसका बारे में समझाने वाला हो दोस्तों। अगर सीखना चाहती हो तो दोस्तों वीडियो को स्किप ना करके लास्ट तक ज़रूर देखें। तो चलिए हम वीडियो को शुरू करते हैं। वायरिंग शुरू करने से पहले दोस्तों क्या क्या इक्विपमेंट्स का ज़रूरत होता है ये जान लेते हैं, क्योंकि किसी भी वायरिंग को करने से पहले उसका जुगाड़ बनाना पड़ता है, यानी क्या क्या इक्विपमेंट्स का ज़रूरत होता है वो इकट्ठा करना पड़ता है। तो चलिए जान लेते हैं क्या क्या इक्विपमेंट्स का ज़रूरत होता है रिवर्स फॉरवर्ड स्टार्टर का कंट्रोल वायरिंग बनाने के लिए। सबसे पहले चाहिए दोस्तों एक MCB, जिसको हम लोग कंट्रोल MCB कहते हैं। ये सिंगल पोल या 2 पोल जो भी आप लगा सकते हैं दोस्तों। उसके बाद चाहिए दोस्तों एक ES मतलब इमरजेंसी स्टॉप बटन। इससे पहले जो वीडियो हम बनाया हूँ उसमें इस इमरजेंसी स्टॉप के बारे में नहीं बताया। उसके बाद चाहिए दोस्तों मोटर का ओवरलोड प्रोटेक्शन के लिए एक ऑयलर यानी ओवरलोड रिले, जिसको शॉर्टकट में हम ऑयलर कहते हैं। उसके बाद चाहिए दोस्तों मोटर को यानी स्टार्टर को स्टॉप करने के लिए, बंद करने के लिए एक स्टॉप पुश बटन, जिसमें NC एलिमेंट लगा रहता है दोस्तों। उसके बाद चाहिए दोस्तों स्टार्ट पुश बटन 2, क्योंकि एक रिवर्स के लिए एक फॉरवर्ड के लिए, रिवर्स साइड में चलाने के लिए एक पुश बटन और फॉरवर्ड साइड में चलाने के लिए एक पुश बटन, 2 स्टार्ट पुश बटन का ज़रूरत होता है दोस्तों। उसके बाद चाहिए दोस्तों 2 कॉन्टैक्टर, यानी एक रिवर्स डायरेक्शन के लिए एक कॉन्टैक्टर और एक फॉरवर्ड डायरेक्शन के लिए एक कॉन्टैक्टर। उसके बाद चाहिए एड ऑन ब्लॉक, यानी जिसमें NO NC पॉइंट रहता है, और कॉन्टैक्टर में NO NC पॉइंट नहीं रहेगा तो एड ऑन ब्लॉक का ज़रूरत होता है दोस्तों। और चाहिए दोस्तों कुछ वायर्स। अभी दोस्तों वायरिंग को समझ लेते हैं। दोस्तों एक बात बोलना चाहता हूँ, अगर दोस्तों आप लोग इलेक्ट्रिकल के बारे में कुछ सीखना चाहते हो, इलेक्ट्रिकल के बारे में नॉलेज बढ़ाना चाहते हो, तो आप मेरा इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और मेरा वीडियो को देखते जाइए। मैं उम्मीद करता हूँ हमारा इस चैनल का जितना सारा वीडियो है देखने के बाद कुछ बेटर जानकारी आपको ज़रूर मिलेगा। तो चलिए वायरिंग को समझ लेते हैं। सबसे पहले दोस्तों एक वायर लेके MCB का इनपुट में हम कनेक्ट कर देंगे, यानी MCB जो है हम लिया हो MCB का इनपुट में एक फेज लाके जोड़ देंगे। उसके बाद दोस्तों MCB का आउटपुट से एक वायर कनेक्ट करके सीधा लेके आएंगे इमरजेंसी स्टॉप का इनपुट में, यानी मोटर को इमरजेंसी बंद करने के लिए जो पुश बटन हम रखा हो उसका इनपुट में आके एक वायर कनेक्ट हो जाएगा। फिर इमरजेंसी स्टॉप का आउटपुट से एक वायर को कनेक्ट करके सीधा लेके आएंगे ऑयलर का NC पॉइंट में, यानी ऑयलर का 95 नंबर पॉइंट जो है उसमें आके एक वायर को कनेक्ट कर देंगे। फिर ऑयलर का जो 96 नंबर पॉइंट है वहाँ से एक वायर को कनेक्ट करके सीधा लेके आएंगे स्टॉप वाला पुश बटन, यानी स्टार्टर को बंद करने के लिए हम जो स्टॉप वाला पुश बटन लिया हूँ उसका इनपुट में आके कनेक्ट हो जाएगा। फिर दोस्तों स्टॉप पुश बटन का आउटपुट से 2 वायर कनेक्ट होगा, 2 वायर कनेक्ट होके 2 स्टार्ट पुश बटन में जाएगा। हम पहले जो इक्विपमेंट के बारे में बोले थे दोस्तों, वहाँ 2 स्टार्ट पुश बटन के बारे में आपको समझाए थे, यानी एक
रिवर्स डायरेक्शन के लिए, एक फॉरवर्ड डायरेक्शन के लिए। स्टॉप वाला पुश बटन से एक वायर कनेक्ट करके हम लेके आएंगे रिवर्स डायरेक्शन के लिए जो स्टार्ट पुश बटन हम लिया हो उसका इनपुट में, यानी ये रिवर्स डायरेक्शन का स्टार्ट पुश बटन, यानी रिवर्स कॉन्टैक्टर को पिकअप करने के लिए इस पुश बटन को हम लिया हो तो रिवर्स पुश बटन का इनपुट में आके वायर कनेक्ट हो जाएगा। फिर रिवर्स स्टार्ट पुश बटन से एक वायर को कनेक्ट करके लेके आएंगे फॉरवर्ड कॉन्टैक्टर का एनसी पॉइंट में। देख पा रहे इधर लिखा हुआ है फॉरवर्ड का एनसी, यानी इंटरलॉकिंग के लिए ये हम देंगे। इंटरलॉकिंग क्या होता है दोस्तों, इंटरलॉकिंग क्यों देंगे दोस्तों हम, यानी एक साथ दो कॉन्टैक्टर पिकअप ना हो इसलिए इस इंटरलॉकिंग को हम देंगे। यानी हम जब रिवर्स वाला पुश बटन को पुश करेंगे तब फॉरवर्ड वाला कॉन्टैक्टर पिकअप नहीं होना चाहिए, और जब फॉरवर्ड वाला पुश बटन हम पुश करेंगे तब रिवर्स वाला कॉन्टैक्टर पिकअप नहीं होना चाहिए, इसलिए हम इंटरलॉकिंग देंगे। अगर दो कॉन्टैक्टर एक साथ पिकअप हो जाएगा तो शॉर्ट सर्किट हो जाएगा, इसलिए हम एक साथ एक ही कॉन्टैक्टर को पिकअप करवाएंगे। इसलिए रिवर्स वाला पुश बटन का आउटपुट से एक वायर कनेक्ट करके फॉरवर्ड कॉन्टैक्टर का एनसी पॉइंट में लाके जोड़ देंगे। एनसी का जो इनपुट है वहाँ लाके जोड़ देंगे। फिर एनसी का आउटपुट से एक वायर को कनेक्ट करके रिवर्स कॉन्टैक्टर का A1 में कनेक्ट कर देंगे, यानी कॉइल में कनेक्ट कर देंगे। समझ गया दोस्तों। फिर फॉरवर्ड वाला पुश बटन को कैसे पिकअप करवाएंगे ये देख लीजिए। स्टॉप पुश बटन का आउटपुट से एक वायर को कनेक्ट करके लेके आएंगे फॉरवर्ड कॉन्टैक्टर का जो पुश बटन हम रखा हो इस फॉरवर्ड पुश बटन का इनपुट में लाके जोड़ देंगे, यानी स्टॉप पुश बटन से एक वायर को कनेक्ट करके फॉरवर्ड वाला पुश बटन का इनपुट में लाके हम जोड़ देंगे। उसके बाद दोस्तों पुश बटन का आउटपुट से एक वायर को कनेक्ट करके रिवर्स कॉन्टैक्टर का एनसी, यानी रिवर्स कॉन्टैक्टर का एनसी का इनपुट में लाके जोड़ देंगे। उसके बाद एनसी का आउटपुट से एक वायर को कनेक्ट करके सीधा लाके जोड़ देंगे फॉरवर्ड कॉन्टैक्टर का कॉइल में, यानी A1 पॉइंट में। समझ गया दोस्तों। और A2 में हम न्यूट्रल को डायरेक्ट जोड़ देंगे, क्योंकि जानते हैं A2 में हम न्यूट्रल देते हैं और A1 में फेज सप्लाई देते हैं। दोस्तों ये हो गया रिवर्स फॉरवर्ड स्टार्टर का कंट्रोल वायरिंग, यानी रिवर्स फॉरवर्ड स्टार्टर को इंचिंग में हम कैसे चलाऊंगा इसका बारे में हम यह समझाया हो। अभी एक कंट्रोल वायरिंग कैसे काम करता है, यानी रिवर्स कॉन्टैक्टर और फॉरवर्ड कॉन्टैक्टर कैसे पिकअप होता है ये जान लेते हैं दोस्तों। उसके बाद होल्डिंग के बारे में समझाएंगे, तो चलिए देख लेते हैं। सबसे पहले यहाँ MCB का इनपुट में फेज सप्लाई आएगा। MCB जब ऑफ रहेगा तब ये NO पोजीशन में रहेगा, यानी नॉर्मली ओपन। देख पा रहे दो पॉइंट आपस में कनेक्ट नहीं है, टच नहीं है। जब MCB को ऑन करेंगे तब ये NO से NC बनेगा, यानी ये जो दो पॉइंट है आपस में टच हो जाएगा, और टच होगा तो पावर सप्लाई सीधा आ जाएगा इमरजेंसी स्टॉप में। इसमें NC एलिमेंट लगा रहता है, यानी इसमें पावर आएगा तो सीधा आ जाएगा ऑयलर में। इमरजेंसी को जब मोटर को जब इमरजेंसी के लिए बंद करना पड़ेगा तब ये इमरजेंसी को जब पुश करेंगे तब ये NC NO बन जाएगा, यानी ये दो आपस में डिस्कनेक्ट हो जाएगा और पावर सप्लाई आगे जाना बंद हो जाएगा। तो नॉर्मल पोजीशन में ये NC बना रहता है। तो सीधा पावर आ जाएगा ऑयलर का 95 पॉइंट में, फिर 96 से आउट होके आ जाएगा स्टॉप पुश बटन का इनपुट में। ये भी नॉर्मल पोजीशन में NC बना रहता है। जब मोटर को बंद करना पड़ता है तो ये जब पुश करेंगे तब ये NC NO बन जाएगा, यानी ये दो पॉइंट आपस में डिस्कनेक्ट हो जाएगा और पावर सप्लाई आगे जाना बंद हो जाएगा। तो नॉर्मली ये NC में है,
तो पावर सप्लाई सीधा आ जाएगा। एक रिवर्स वाला पुश बटन, एक फॉरवर्ड वाला पुश बटन, दो पुश बटन का इनपुट में आके पावर सप्लाई रुक जाएगा। देख पा रहे स्टॉप पुश बटन से सीधा यहाँ पावर सप्लाई यहाँ तक आ गया, यहाँ इनपुट तक आ गया, दोनों पुश बटन का इनपुट तक आ गया। अभी जब रिवर्स कॉन्टैक्टर को पिकअप करना होगा तब इस पुश बटन को पुश करना होगा। ये पुश बटन नॉर्मल पोजीशन में एनो पोजीशन में रहता है, यानी आप देख पा रहे दो पॉइंट आपस में टच नहीं है। तो जब स्टार्ट करना पड़ेगा इस पुश बटन को पुश करना होगा, और पुश करेंगे तो ये आपस में टच हो जाएगा और पावर सप्लाई सीधा आगे आ जाएगा। कहाँ आएगा दोस्तों? फॉरवर्ड कॉन्टैक्टर का जो एनसी पॉइंट है, यानी इंटरलॉकिंग के लिए जो हम दिया हो, फॉरवर्ड कॉन्टैक्टर का एनसी पॉइंट में आ जाएगा। एनसी मतलब नॉर्मली क्लोज, देख पा रहे एनसी पॉइंट का दो पॉइंट आपस में टच रहता है। तो जब फॉरवर्ड का एनसी का इनपुट में आएगा, एनसी का इनपुट में आएगा तो आउटपुट में भी पावर सप्लाई आ जाएगा, क्योंकि एनसी है, नॉर्मली क्लोज है। तो फॉरवर्ड कॉन्टैक्टर का एनसी होके सीधा आ जाएगा रिवर्स कॉन्टैक्टर का A1 पॉइंट में, यानी कॉयल में। और न्यूट्रल तो यहाँ डायरेक्ट मिल रहा है। तो जब न्यूट्रल और दोनों फेज दोनों ही मिल जाएगा तो कॉन्टैक्टर पिकअप हो जाएगा, यानी कॉन्टैक्टर ऑन हो जाएगा और रिवर्स डायरेक्शन में मोटर चलना शुरू हो जाएगा। अभी दोस्तों फॉरवर्ड कॉन्टैक्टर कैसे पिकअप होगा ये देख लेते हैं। पहले ही बताया दोस्तों, ये स्टार्ट पुश बटन तक पावर आके रुका हुआ है, यानी फॉरवर्ड स्टार्ट पुश बटन का इनपुट में आके पावर रुक गया है। अभी ये पुश बटन नॉर्मल पोजीशन में एनो में है, यानी दो पॉइंट कनेक्ट नहीं है। जब स्टार्ट पुश बटन को पुश करेंगे तब ये एनो एनसी बनेगा और पावर सप्लाई आगे आएगा। कहाँ आएगा दोस्तों? यहाँ रिवर्स कॉन्टैक्टर का एनसी में, यानी रिवर्स कॉन्टैक्टर का जो एनसी पॉइंट है वहाँ आएगा पावर। और ये तो नॉर्मल में एनसी है, तो ये रिवर्स कॉन्टैक्टर का एनसी होके सीधा पावर आ जाएगा दोस्तों फॉरवर्ड कॉन्टैक्टर का A1 में, यानी कॉयल में। और न्यूट्रल तो यहाँ डायरेक्ट मिल रहा है, तो न्यूट्रल फेज दोनों जब कॉयल में मिल जाएगा तो कॉन्टैक्टर पिकअप हो जाएगा दोस्तों। अभी दोस्तों होल्डिंग सप्लाई कैसे दिया जाता है, होल्डिंग कैसे काम करता है, इसका बारे में दोस्तों समझाएंगे। देख पा रहे हैं दोस्तों, हम यहाँ होल्डिंग सर्किट बना दिया हो। चलिए देख लेते हैं कैसे होल्डिंग सर्किट बनाया जाता है। सबसे पहले देखिए होल्डिंग क्यों देते हैं ये जान लेते हैं। सबसे पहले देखिए दोस्तों, यहाँ स्टॉप पुश बटन का आउटपुट तक हमेशा पावर रहता है, तो इसलिए स्टॉप पुश बटन का आउटपुट से एक वायर को कनेक्ट करके हम रिवर्स कॉन्टैक्टर, क्योंकि ये रिवर्स वाला कॉन्टैक्टर है, रिवर्स डायरेक्शन के लिए, इस रिवर्स कॉन्टैक्टर का एनो पॉइंट में लाके जोड़ दिया। हम स्टॉप पुश बटन का आउटपुट से एक वायर को कनेक्ट करके रिवर्स कॉन्टैक्टर का एनो पॉइंट में लाके जोड़ दिया। अभी ये एनो का आउटपुट से एक वायर को कनेक्ट करके डायरेक्ट कॉन्टैक्टर का कॉयल का साथ जोड़ दिया हो, यानी A1 पॉइंट का साथ जोड़ दिया हो। सेम दोस्तों, यहाँ स्टॉप का आउटपुट से एक वायर को कनेक्ट करके फॉरवर्ड कॉन्टैक्टर का एनो पॉइंट में लाके जोड़ दिया हो। फिर एनो पॉइंट का आउटपुट से एक वायर को कनेक्ट करके फॉरवर्ड कॉन्टैक्टर का कॉयल का साथ डायरेक्टली जोड़ दिया हो। इस तरीके से होल्डिंग सप्लाई दिया जाता है दोस्तों। मेरा DOL स्टार्टर का कंट्रोल वायरिंग वाला वीडियो में इस होल्डिंग सप्लाई के बारे में बहुत अच्छी तरीके से समझाया हूँ दोस्तों, यानी होल्डिंग सप्लाई कैसे काम करता है इसका बारे में स्टेप बाय स्टेप बहुत अच्छी तरीके से समझाया हूँ। अगर होल्डिंग के बारे में सीखना चाहते हो तो मेरा उस DOL स्टार्टर का कंट्रोल वायरिंग वाला वीडियो एक बार देख लीजिए। आज के लिए इतना ही है दोस्तों। अगर इस वीडियो अच्छा लगा और कुछ बेहतर जानकारी मिला है तो प्लीज़ लाइक कमेंट शेयर कीजिए, और चैनल में नया हो तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑन कर दीजिए, ताकि जब भी कोई नया वीडियो आए तो सबसे पहले आपका मोबाइल में नोटिफिकेशन आ जाए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो पर, तब तक के लिए बेस्ट ऑफ लक।